एक भूविज्ञानी ज्वालामुखी का परीक्षण कर रहा था और तभी अचानक जमीन हिल उठा। अभी विशेषज्ञों ने यह स्थिति देखी तो भागने लगा, लेकिन इस बीच यात्रियों से भरा एक विमान धीरे धीरे आ रहा है। तब अचानक यह जोर से हिलता है और यात्री डर के मारे चिल्लाने लगते हैं। अब फ्लाइट अटेंडेंट ने उन्हें आश्वस्त किया कि यह कुछ भी नहीं था। फिर जैसे ही विमान बादलों के बीच से गुजरा तो कैप्टन दंग रह गया, क्योंकि उसने एक फटता हुआ ज्वालामुखी को देखा और अब आसमान से आग के गोले गिर रहे हैं। अभी चालक दल मदद के लिए पुकारा, लेकिन रेडियो पर कोई संकेत नहीं मिला और अब कॉकपिट आग के गोले की चपेट में आ गया। सब पायलट की सांसें थम गईं और कप्तान गंभीर रूप से घायल हो गया। तब कैप्टन ने ऑटो पायलट को चालू करने की पूरी कोशिश की और मरने से पहले परिचारिका को कोड बताने की कोशिश की, लेकिन उसकी सांसें थम गई, जिससे फ्लाइट अटेंडेंट घबरा गए। सौभाग्य से जैक नाम का एक पायलट कॉकपिट में आया और उसे एहसास हुआ कि कुछ गलत हुआ है। तब वह परिचारिका को जमीन से मदद के लिए बुलाने को कहा, लेकिन अभी भी कोई संकेत नहीं मिला। जैक मदद पाने के लिए वापस केबिन में गया और ब्लैकी विमान का एयर मार्शल है। दोनों पायलटों को रास्ते से हटाने के बाद ब्लैकी यात्रियों में से एक को आराम देने के लिए केबिन में लौट आया और तब ज्वालामुखी विशेषज्ञ ने मदद की पेशकश